Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Today we will be talking about our objective, our purpose of whatever we are doing through YouTube channel or through other means. For example, we have just launched our website yogicandmodernscience.com. Through this website and our YouTube channels, our purpose is to change the very consciousness of the humankind, especially the consciousness of the students, teachers and youngster of the whole world, especially of our country. Because as I see it, the mentality or the mindset of the students and youngster, to my mind, they have just become followers. They are not the original thinker. In fact, they have stopped thinking at all, thinking about their life, thinking about the existence around them. So they are blindly following whatever is being given to them. So many things are given to them. Okay, for example, whatever experiences their parents have, those experiences are being given to them, okay, without any questioning. Our culture, our society, our gurus, our teachers, but nobody seems to question those things. Okay, students, they follow whatever is given, like somebody is believing in some kind of belief system, in some guru, without any question. Okay, later on they find that whatever they are believing in is false and fake. So we want to change the very consciousness of the humankind, the very consciousness of the students, so that they can think on their own, they can have a new consciousness, and in the light of which they can see things as they are. They can become the original beings, the original humankind, right? So now rest of the things, the Sharmaji will tell you, will explain you the very purpose of whatever we are doing through this YouTube channel and through our website. Our website name is yogicandmodernscience.com. Please visit this website. And in this website, you will find so many things we are trying to incorporate and to fulfill our objective. And objective is just one, to change the consciousness, the mindset of our students, especially youngsters. Sharma ji. Ji, ye jo jitne bhi humne abhi tak ye episode banaye hain Satinder ke saath mein, ये अब इन्होंने एक वेबसाइट भी बनाई है, उसमें मोबाइल नंबर भी दिया है, और हमने हमारा ये प्रयास चल रहा है, इस संदेश हम ये देना चाहते हैं ये सब बता करके कि ये सब चीज़ें जितनी भी हमने अभी तक एपिसोड बनाए हैं उनमें हमने बात करी है आध्यात्मिक, और मैंने बात करी है मॉडर्न साइंस की, कि साइंस की क्या प्रयोग होना चाहिए, और हमने बात करी है सामाजिक, कि समाज में किस तरीके के बदलाव आने चाहिए, और बदलाव के तरीके हम अभी तक बता रहे थे जो शायद बहुत गहराई में है, समझ में नहीं आ रहे हैं, कि जो आम जो हमारे देश के जवान हैं या हमारे जो बच्चे हैं, हमारे जो बुजुर्ग हैं, हमारे जो माताएं बहनाएं हैं, उनमें सब में एक चीज़ की एपिसोड देखने के बाद ऐसा लगता कुछ बोल रहे होंगे, मगर हम हमारे एपिसोड को अगर गहराई से वो लोग देखें और कई बार देखें तो ये चीज़ समझ में आएगी कि हम एक उस गहराई की बात कर रहे हैं, कि जिस अपने अंदर में जिस चेतना को जगाने से, जिस चेतना को देखने से, जिस चेतना का बार बार चिंतन करने से आपके अंतःकरण की शुद्धि होती है। तो अंतःकरण में हमारे मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, चार चीज़ें हैं, तो ये चारों चीज़ों में
चारों स्थिति में जो है ये आपकी शुद्धता आती है अपनी चेतना में अपने और अंदर जाने शरीर के अंदर जाने से। तो हमने आध्यात्मिक इस विषय पे हमने काफ़ी बल दिया है, तो हमने बहुत गहराई में बातें करी हैं, इसी विषय पे हमने चर्चा करी है। तो ये जब बात आएगी इससे एक समाज में बदलाव आएगा। बदलाव खाली इसलिए नहीं आएगा कि आपने किसी के हम गुरु को अब गुरु की अवहेलना नहीं करते, मगर गुरु के जो शब्द होते हैं, जो उनके वचन होते हैं, जो उनके प्रवचन होते हैं, जो उनकी डायरेक्शन होती है, जो उनकी दिशाएं होती हैं, वो दिशाएं हमेशा लोगों को उन्नत की ओर नहीं भ्रमित की ओर ले जाती हैं। तो ये चीज़ अगर ऐसा ना होता तो इसका प्रमाण मेरे पास ना होता तो मैं ये बात नहीं कहता, क्योंकि इसका प्रमाण है कि इतने गुरु होने के बाद, इतना समाज में बदलाव होने के बाद, इतनी पूजा पाठ होने के बाद, इतने चेले होने के बाद में देश में आए दिन क्राइम अपराध होते हैं। सिर्फ बुद्धि इस तरीके की हो गई है कि वो क्रिमिनल को ज़्यादा अपनाते हैं, कोई आध्यात्मिक नहीं। तो हमारा आध्यात्मिक एक ऐसा है जो क्रिमिनल में कन्वर्ट होता, अपराध में परिवर्तन होता है। हम ये होता है इसलिए क्योंकि हम अपने मन बुद्धि चित्त अहंकार को अंतःकरण को बिल्कुल ऊपरी सतह पे आरती और भजन कीर्तन गा करके और फॉलोअर किसी गुरु के बन करके हम दिखाते हैं। तो ये दिखावा है, ये सही चीज़ नहीं है। आपने अपने अंतर नहीं झांका है, इसलिए समाज में ये बदलाव नहीं आ रहा। तो मेरे जितने एपिसोड हैं ये आप इनके माध्यम से भी, ये गूगल प्लस पर भी हैं और यूट्यूब पर भी हैं और व्हाट्सएप पे भी हैं, कई जगह पे सत्येंद्र डालते हैं, इन्होंने वेबसाइट भी बना दी है। तो ये हमने इससे से ये संदेश देना चाहते हैं, आप कहीं भी जा कर के इनको देखेंगे, बार बार सुनेंगे, बार बार देखेंगे, तो आपको कोई एक निर्णय आपका अपने मन में निर्धारित होगा, फिर आप उसी दिशा में जाएंगे। तो इसके लिए मैंने ये बहुत सारे डाले हैं। ये आध्यात्मिक के से सामाजिक विषय था, और आध्यात्मिक मैंने ये बताने का प्रयास कर रहा हूँ आध्यात्मिक में कि जो आप आत्मा परमात्मा जीवात्मा की बात करते हैं, जो आप प्रकृति को भगवान की बात करते हैं, तो ये बात पे बहुत हमने गहराई से एपिसोड में समझाया है, ताकि आप कम से कम इसकी ओर चिंतन करें, और चिंतन करने के बाद जब आप इसमें अभ्यास करेंगे और जब आप इसमें ये चीज़ सामूहिक ना हो करके व्यक्तिगत निर्णय लेने में सक्षम होंगे। हम अभी तक बहुत सारे बच्चे हमारे जो हैं छात्र छात्राएं हैं वो सामूहिक निर्णय लेते हैं कि अगर इसने ऐसा किया तो मैं भी ऐसा करूंगी या ऐसा करूंगा, ऐसा निर्णय लेते। ये निर्णय सामूहिक जो निर्णय हैं ये निर्णय ठीक नहीं होते, ये हमेशा अपराध को निकालते हैं। अगर आप व्यक्तिगत अपना आत्मबल दिखाएंगे, अपने निर्णय लेंगे और अपने में सक्षम रहेंगे, तब जा करके आप एक सही मन बुद्धि चित्त आपका सही काम करेगा। और ऐसी हालत हम ये दिखाते हैं कि आप अपनी चेतना में, अपने शरीर में जाइए, चेतना की आप उपासना करिए, ना कि आप बाहर की उपासना करें। तो मैंने आध्यात्मिक में ऐसे बहुत सारे एपिसोड बनाए हैं, आप उनको बार बार देखें तो भी पता चलेगा। मैंने वैज्ञानिक जो हमारे पूरे वर्ल्ड के हैं, मैं उनको भी एक संदेश अपने एपिसोड द्वारा देता हूँ कि आप किसी एक यूनिटी को आप देख रहे हो, मगर हम एक उस यूनिट के अंदर के एक एक कण या एक एक अंडे को मैं बता रहा हूँ कि उसमें की चाल क्या है, उसकी ढंग क्या है, उसके तरीके क्या हैं, ये निर्माण कैसे होता है, बनते क्या है। मगर ऐसी चीज़ के लिए हमारे जो साइंटिस्ट हैं अगर एपिसोड को देखेंगे तो वो उसी सूक्ष्म और बारीक यंत्रों से उन चीज़ों को पकड़ करके, उन चीज़ों को अध्ययन करके और कोई ना कोई एक नई खोज ला सकते हैं, जो इससे भी जो आप न्यूट्रॉन प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन हैं या जो आपने आध्यात्मिक करिए, इससे भी कहीं आगे की खोज सकते हैं, जो हमारे वेदों में कही गई है खोजें कि इतने इतने शरीर बना देते थे, ब्लड बना देते थे, हर चीज करते थे, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, आग में नहीं जलने देते थे, सब चीजें बहुत सारी हैं। हमने बहुत सारे एपिसोड भी बताया है कि इनके गुण भी बताए थे कि आग में जलने के ना ऐसे कारण होते हैं, मगर अभी तक ऐसा नहीं होगा किसी का सिर काट करके और सिर पूरा का पूरा लगा दे, साइंस इस स्थिति में नहीं पहुंची है। मगर हमारे पहले अगर वेदों में हम देखें तो शंकर जी अपने गणेश जी का सिर काट करके और हाथी का सिर लगा देते हैं, तो कहीं ना कहीं तो मेडिकल लाइन में बहुत आगे की स्थिति है।
तो साइंस में भी मैं एक 18 भुजाएं हैं, तो 18 भुजाएं तो कहीं ना कहीं ऐसा नहीं कि कोई व्यक्ति 18 भुजाओं वाला ही जन्म लेता है, वो 18 भुजाएं लगाई जा सकती हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं लगाई जाती। तो इनके एक जो सूक्ष्म हमने तरीके बताए हैं एपिसोड में, तो इन सब चीज़ों को साइंस हम संदेश देना चाहते हैं कि साइंस हमारी आगे बढ़े, आध्यात्मिक हमारा आंतरिक हो और सामाजिक हमारा व्यक्तिगत निर्णय ले, सामूहिक निर्णय ले, तो एक ऐसे निर्णय ले कि जियो और जीने दे वाले निर्णय होने चाहिए, कि खुद जियो और दूसरे प्राणियों को समझ के उन्हें भी जीने का मौका दो। ऐसा नहीं कि किसी का आप अपराध करके किसी शोषण करें, ये भी ठीक नहीं है। ये मानसिकता हमने चेंज करने के लिए ये सारे एपिसोड हम बनाते हैं, तो इस पर हम प्रयास कर रहे हैं। फिर हम वही बात कहेंगे कि हम इस पर प्रयास कर रहे हैं कि हम हमारा समाज, हमारा अध्यात्म और हमारा विज्ञान ये आगे की ओर जाए, छात्र छात्राएं और हमारे देश के जितने भी युवा पीढ़ी है, जितने हमारे व्यवस्था को चलाने वाले हैं, जितने हमारे लोग इनकी सुरक्षा करने वाले हैं, इनकी सबकी मानसिकता है वो इस तरीके की हो ताकि जियो और जीने दे वाली होनी हो चाहिए। और दूसरी बात, इनकी अगर थोड़ी सी अपने अंदर अध्यात्म करेंगे तो निर्णय अच्छा लेंगे, प्राकृतिक आपकी सहायता करेगी, आपको एक सही दिशा में ले जाएगी, किसी अनहोनी से या किसी भी दुर्घटना से ऐसी चेतना आपको बचा सकती है। तो हमने इस तरीके के संदेश अपने उसमें अभी तक दिए हैं। और एक चीज़ और शर्मा जी, मैं ये कहना चाहूँगा कि आगे आने वाले दिनों में हम अपने YouTube चैनल के माध्यम से और जो हमने वेबसाइट बनाई है उसके माध्यम से हम छात्रों के लिए, युवाओं के लिए हम प्रोग्राम भी करेंगे, वर्कशॉप भी करेंगे, जिसके अंदर हम हमारा जो मेन ऑब्जेक्टिव है कि जो छात्राओं का जो मानसिकता है, जो चेतना है, उसमें ऐसा परिवर्तन हो कि वो ओरिजिनल बने, फॉलोअर नहीं बने, ओरिजिनल बने, और ओरिजिनल और उनके अंदर अपनी अपना प्रकाश हो, अपनी लाइट हो, जिसके अंदर जो चीज़ें जैसी हैं वैसी उनको दिखाई पड़े जी, खासकर छात्रों को। तो हम प्रोग्राम भी करेंगे आगे, ठीक है, और जो भी हमारा प्रोग्राम होगा, ठीक है, वो हम अपने वेबसाइट में हम उसमें सारा बताएंगे, प्रोग्राम कब है, इवेंट कब है, ठीक है, सारी चीज़ें। अगर कोई सामने से निमंत्रण दिया जा सकता है जो लोग आना चाहें, तो ऐसा कोई संदेश करेंगे आप? बिल्कुल, उसके अंदर फीडबैक फॉर्म भी होगा, हमारा कॉन्टैक्ट फॉर्म होगा, उसके माध्यम से हम इन्वाइट करेंगे लोगों को, और उसके बाद हम अपना वर्कशॉप तो प्रोग्राम करेंगे, सवाल जवाब भी वो लोग कर सकेंगे। बिल्कुल, क्वेश्चनेयर होगा, सवाल जवाब होगा, हमें जो अपनी बातें रखनी है वो हम अपनी बातें रखेंगे, जो छात्रों को बातें रखनी होगी वो बातें रखेंगे, क्वेश्चन आंसर का एपिसोड वो लास्ट में होगा थोड़ा सा, ठीक है, ताकि क्योंकि क्वेश्चन आंसर जो सबसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना, क्योंकि हम फॉलोअर तो बनाने रहे ना, तो छात्र हमारे फॉलोअर बने, ठीक है ना, वो हर चीज़ को देखने की उनके अंदर क्षमता पैदा हो, यानी कि जो टीचर ने कहा, जो पेरेंट्स ने कहा, जो किसी गुरु ने कहा, वो उनको फॉलो करें बस, ठीक है, अपना कुछ नहीं नहीं लगाएं, क्योंकि आजकल आप देख रहे हैं कि गुरुओं का क्या हाल है और बाकी लोगों का क्या हाल है, ठीक है, जब वो चीज़ उनके पास ही नहीं है तो वो आगे छात्रों को क्या देंगे या युवाओं को क्या देंगे, ठीक है ना। तो हम ये चाहते हैं हम अपने प्रोग्राम के माध्यम से कि एक नई चेतना हो, नई चेतना का जागरण हो छात्रों में, युवाओं में, ताकि वो एक ओरिजिनल आदमी बने, ठीक है, उनके अंदर अपना प्रकाश हो, जैसे भगवान बुद्ध ने कहा था अपदीपो भव, अपना प्रकाश स्वयं बनो, ठीक है। तो मैं उस दिशा में इस पूरे प्रोग्राम को हम ले आना चाहते हैं। तो इसमें जो इस एपिसोड को देख रहे होंगे छात्र छात्राएं, वो कठिन से कठिन अपने शब्द लेके, अपने प्रश्न लेके आपके सामने आए? बिल्कुल सर, बिल्कुल, जो भी उनके प्रश्न हो, अध्यात्म हो, सामाजिक हो या एजुकेशन से रिलेटेड हो, ठीक है, हम पूरी कोशिश करेंगे कि उनको एक ओरिजिनल थिंकर बनाएं, ठीक है, और वो उन समस्याओं का सोल्यूशन खुद अपने आँखों के सामने देखें, ठीक है। तो इस टाइप का जो क्वेश्चन आंसर का जो होगा, ठीक है, सेशन, वो भी हम रखेंगे। बहुत अच्छी बात है, तो एक संदेश जो है, एक अच्छा संदेश सभी देशवासियों के लिए है, और हम लोग इस एपिसोड में यही चीज़ कहना चाहते थे, इस निर्णय लिया कि हमारे देश में जितने भी देशवासी हैं वो कठिन से कठिन अपना, चाहे साइंस से रिलेटेड हो, चाहे वो आध्यात्मिक से रिलेटेड हो, चाहे वो समाज से रिलेटेड हो, तो ऐसे प्रश्न जो हैं वो सत्येंद्र जी के सामने लाएं, ये सत्येंद्र जी जो है उनका निवारण करेंगे, उनके आंसर देंगे। अगर वो आंसर सत्येंद्र जी
कि नहीं उनको ठीक लग रहे हैं, तो वो आंसरों में से प्रश्न को निकाल करके पुनः प्रश्न भी पूछ सकते हैं। ऐसी कोई वो नहीं है कि किसी को सुना नहीं जाएगा, किसी का जवाब नहीं दिया जाएगा। बिल्कुल मिल, तो इस तरीके का है ये एपिसोड आज आपने बनाया, इसके लिए आपके लिए सबके लिए धन्यवाद, और सभी लोग देखेंगे उनके लिए भी धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद।